कॉकटेल बर्ड जिस मटकी में ब्रीड करते हैं उस मटकी का साइज क्या होना चाहिए। सो अब में से बहुत सारे लोग यही चीज कमेंट में बार बार पूछ रहे थे, इसीलिए आज मैं आप लोगों को मैं मेरे कॉकटेल बर्ड से जिस मटकी में ब्रीड लेता हूँ उस मटकी का साइज मापने वाले इन स्टेप की मदद से अच्छे से माप कर दिखाएंगे। सो मेरे जो मटकी है उसका जो नीचे का साइड है उसका साइज 14 इंच है, मतलब चारों ओर से उसका साइज 14 इंच है। और मटकी का जो गहराई है वो 7 से 7.5 इंच है। और लास्ट में मटकी का जो ऊपर का साइड है वो 8 से 8.5 इंच है। आप लोग जब मार्केट से कॉकटेल बर्ड्स के लिए मटकी खरीदेंगे उसका साइज अगर मेरे मटकी से थोड़ा सा ज्यादा या फिर कम भी हो जाएगा, फिर भी आप लोग उस पर अच्छे से कॉकटेल बर्ड्स का सक्सेसफुली ब्रीड ले सकते हैं। और मटकी के जैसे अगर आप लोगों को कॉकटेल बर्ड्स के बॉक्स